बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। क्रिकेट की वीडियो जो एडिट की जाती है, जिसमें जब भी सिक्स लगता है उसके साथ एक साउंड अटैच करते हैं, जो क्रैकिंग साउंड होता है, जो टक की आवाज़ आती है, ये कैसे लगाते हैं आइए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप न्यू प्रोजेक्ट का इन मास्टर में ओपन कर लें, इसमें क्रिएट कर लें। जो भी आपके पास वीडियो है क्रिकेट की जिसको आप एडिट करना चाहते हैं वो इसमें ओपन कर लें। ये मेरे पास एक वीडियो है, आपको समझाने के लिए मैं इसका ना डुप्लीकेट एक बना लेता हूँ। ये वीडियो है मेरे पास। अब जो मैंने डुप्लीकेट वीडियो बनाई है इसको मैं आवाज़ इसकी बंद कर देता हूँ। अब इसके साथ जहाँ भी आपने वो क्रैकिंग साउंड लगाना है, ये जब जब सिक्स लगने वाला होगा इस जगह पे आपने क्रैकिंग साउंड जो है इधर से अटैच कर लेना। ये मेरे पास साउंड पड़ा हुआ है, ये आप भी यूट्यूब से भी डाउनलोड कर सकते हैं, गूगल से भी। देखें इस तरह ये काइन मास्टर बड़ा सिंपल सा है। जिधर जिधर सिक्स लगता है वहाँ पे आप जाके यहाँ बैट और बॉल जब अटैच होने वाला था वहाँ पर आप ये साउंड रख लें और ये इसके साथ लग जाता है। ये नॉर्मल वीडियो थी और ये वही वीडियो इसके पास साउंड लग गई।